देखो मैं इस शहर का सबसे सस्ता कॉन्ट्रैक्टर हूँ, इसलिए हर कोई मेरे को पकड़ लेता है यार। और आज मैं खाली था, इसलिए आज मैं सोचा क्यों ना अपने कंस्ट्रक्शन वाले एरिया पे चला जाए और देखा जाए कि वहाँ पर काम कहाँ तक पहुँचा, क्योंकि 2 महीने के अंदर मेरे को वहाँ पर 2 बिल्डिंग बनानी है। और थोड़ी देर में मैं वहाँ पर पहुँच जाता हूँ। और भाई देख रहे हो, ये सामने वाली बिल्डिंग मैंने ही बनवाई है, लेकिन चलो छोड़ो। और ये क्या भाई, कंस्ट्रक्शन वाले एरिया पे तो कोई दिख ही नहीं रहा है। लगता है उन वर्कर्स को अब निकालना पड़ेगा, लेकिन चलो काम तो देख लेता हूँ। बाकी तुम लोग वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करो यार, बिना बोले करते क्यों नहीं। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हो कि मेरी बिल्डिंग कुछ खास अभी तक तैयार हो नहीं पाई है। बाकी काम तेजी से चला रहा हूँ। आई होप 2 महीने के अंदर कंप्लीट हो जाए और गेम के अंदर जल्दी आ जाए।